हूँ ट्यूबरक्यूलोसिस। लोग मुझे टीबी कहते हैं। मैं हवा के थ्रू फैलता हूँ। जब कोई इन्फेक्टेड इंसान खसता है, छींकता है या जोर से बोलता है, तो मैं आसानी से दूसरों तक पहुँच जाता हूँ। मैं ज्यादातर लंग्स पर अटैक करता हूँ। लेकिन अगर इग्नोर किया गया, तो बॉडी के दूसरे पार्ट्स को भी नुकसान पहुंचा सकता हूँ। मेरे कॉमन साइंस: लगातार खांसी 2 हफ्ते से ज्यादा, बुखार, रात को पसीना, वजन कम होना और थकान। लेकिन याद रखो, मैं इलाज से ठीक हो सकता हूँ। सही टाइम पर टेस्ट, डॉक्टर की सलाह और पूरा ट्रीटमेंट लेना बहुत जरूरी है। दवाई बीच में छोड़ दी तो मैं और स्ट्रांग हो जाता हूँ। मुझसे बचना है तो मास्क पहनो, खांसी आते वक्त मुंह ढाको, साफ हवा और अच्छा वेंटिलेशन रखो और अपनी इम्यूनिटी स्ट्रांग बनाओ। वर्ल्ड ट्यूबरक्यूलोसिस डे पर मैं खुद कह रहा हूँ, मुझे लाइटली मत लो। जल्दी पहचान, सही इलाज और मैं हमेशा के लिए खत्म।